चाचू कितने जानवर हैं आपके पास? मेरे पास है 9 जानवर। 9 जानवर हैं। आप क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? देने वाली बात तो 24,000 है। 24,000 के हिसाब से। 24,000 अच्छा, ये मंडी महंगी सस्ती है? फिलहाल तो सस्ती है। फिलहाल सस्ती है। और देखें इनका वजन क्या होगा तकरीबन? देखिए मेरे भाई गाँव के लोग यहाँ पे लेके आ रहे हैं आपको सामने 24,000 इनकी मार्केट डिमांड कर रहा है मेरे भाई। आप देखिए कितना सस्ते मुनासिब मंडी 24,000 के हिसाब से ऐसी मार्केट डिमांड कर रहे हैं। लेकिन साहब बात इसमें और भी कमी पेशी एक काटता है। क्या आप इनका डिमांड कर रहे हैं? 25,000 के हिसाब से। और इनकी उम्र क्या है? 3 महीने 25,000 के हिसाब से दे रहे हैं मेरे भाई। अच्छा, ये महंगे सस्ती है? सस्ती है। कितना सस्ती है? और मंडी से कितना सस्ती है? ढेर सस्ती है। अच्छा, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह के माल ढेर है ना, गाहक घट है। अच्छा, माल ज्यादा है, कस्टमर नहीं है लेने वाले। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त मैना और छोटी ज़रीन में मंडी में मौजूद हूँ मेरे भाई। आज मैं नई मंडी का मेरे भाई आपको विजिट कराने लगा हूँ मेरे भाई। आज अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त VIP जानवर यहाँ पे आए हुए हैं। लेकिन आपको मंडी का विजिट कराता हूँ मेरे भाई। नई मंडी का मैं आपको विजिट कराने लगा हूँ। इसकी मैं पहले वीडियो नहीं बना चुका मेरे भाई। आपको पहली बार ये मंडी मैं आपको दिखा रहा हूँ, विजिट करा रहा हूँ। इंशाल्लाह इस मंडी का आपका दिल भी खुश हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ना डेरा गाजी खान है। जब डेरा गाजी खान के आस पास जितनी भी मंडी लग रही है ना मेरे भाई, हर मंडी का मैंने आपको विजिट कराना है। जो आपके लिए बेहतर हो, जो आपको मुनासिब जहाँ पे जानवर लगे हैं आप वहाँ से ख़रीदें मेरे भाई। इस मंडी का भी और विजिट करते हैं और पूरी तफसील मालूमात आपको देते हैं इस मंडी की क्या रूटीन जा रही है। यहाँ पे भी माशाल्लाह अच्छे क्वालिटी वाले जानवर आ रहे हैं। ये आज दिन है ना, जुम्मे का दिन है मेरे भाई। आज 7 तारीख की वीडियो मैं आपको बना के आपको दिखा रहा हूँ मेरे भाई। आपको ये जानवर दिखाता हूँ, मुख्तलिफ आपको जानवर दिखाऊंगा, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा मेरे भाई। अगर ख़रीदारी करना चाहते हैं, जहाँ 2024 की कुर्बानी के लिए सीज़न लगाना चाहते हैं और मुंदे छोटे लेना चाहते हैं, आप इस मंडी का भी आप एक बार लाजम विजिट करें। हो सकता है किसी और मंडी से भी आपको यहाँ से आपको मुनासिब जानवर आपको मिल जाएँ। अगर लाटे के हिसाब से मिल रहे हैं, लाटे के हिसाब से मिलेंगे। अगर 1, 2, 4, 5 भी लेना चाहते हैं वो भी मिलेंगे। ज़्यादा बेहतर यही है मेरे भाई, खुद ही आ जाएँ, अपनी मर्ज़ी की चॉइस करें। अगर कार्गो भी करवाना चाहते हैं, कार्गो का ये होगा आप मेरे भाई उसमें पेमेंट आपको पहले देनी पड़ेगी, फिर मैं आपको कार्गो करूँगा। ज़्यादा बेहतर ये है खुद ही अपनी मर्ज़ी की आप आएँ, चॉइस कर रहे हैं मेरे भाई। मैं मंडी का विजिट करता हूँ मेरे भाई, आपको दिखाता हूँ। वीडियो के साथ जुड़ा रहना मेरे भाई। हर जानवर का अपना रेट होगा, हर जानवर की अपनी खूबसूरती होगी। भाइयों से पूछेंगे मंडी महंगी है सस्ती है, पूरी डिटेल पूरी तफसील मेरे भाई आपको बताएंगे। अगर मेरे पास आना चाहते हैं 200 रुपये मैं आपसे इनाम लूँगा फी जानवर का मेरे भाई। उसमें मेरी जवाबदारी होगी, पहले पेमेंट ना लेके ना, जो भी खरीदारी करें मेरे पैसे से खरीदारी करें। पूरी तफसील मेरे भाई आपको इस मंडी की मेरे भाई आपको बताता हूँ। और ये मेरे भाई आपको जानवर आपको दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह आप जानवर देखें मेरे भाई, आपको अच्छी क्वालिटी वाला आपको जानवर दिखा रहा हूँ मेरे भाई। आप जानवर मेरे भाई आप चेक कीजिए, हर जानवर एक से बढ़कर एक आपको दिखाऊंगा। क्वालिटी वाले ज़बरदस्त VIP जानवर आए हुए हैं मेरे भाई। ज़्यादा बोलने की तारीफ नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनकी चीज़ है मेरे भाई। मैं उस चीज़ के मुताबिक बात कर सकता हूँ। बाकी भाई से रेट पूछते हैं ये मंडी कहाँ पे लगी हुई है, मंडी महंगे सस्ते, पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में आपको मिलेगी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भैया सबसे पहले अपना तारुफ कराएँ, ये कहाँ पे मंडी लगी हुई है, आपका नाम क्या है? जी इरशाद है। मंडी कहाँ पे लगी हुई है? छोटी ज़रीन। ये मंडी महंगे सस्ती है? ठीक है। और ये जानवर आप कितने का देंगे मुंद्रा? कितने का? 35,000 का फाइनल कहाँ पे देंगे? इसकी उम्र क्या है? 2.5 महीने। और 35,000 इसकी मालिक डिमांड कर रहे हैं मेरे भी। आप जानवर भी मेरे भैया चेक, बात छोटे बड़े की नहीं होती, बात नस्ल क्वालिटी की होती है। थोड़े रखें लेकिन चीज़ें साफ़ रखें। ये आपको मेरे भाई ओरिजिनल जो रेट है वो मैं आपको कॉल पे बता दूंगा, इनका क्या रेट है और खाना कहाँ पे बनेगा। आपको इन टाइम मुनासिब मेरे भाई आपको लेके दूंगा। इसमें काफ़ी कमी पेशी भी हो सकती है। ये भी मेरे भाई 4 जानवर और 3-4 जानवर इस भाई के पास भी खड़े हैं। आपको ये भी जानवर मेरे भाई आपको दिखा रहा हूँ। ये भी माशाल्लाह ये देखें अच्छी क्वालिटी वाले मेरे भाई आपको जानवर दिखा रहा हूँ मेरे भाई। इंशाल्लाह आपका दिल भी खुश होगा। लेकिन जब वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो इंशाल्लाह पूरी डिटेल पूरी तफसील आपको मिलेगी। हर जानवर छोटे बड़े हर तरह के आपको जानवर दिखाता हूँ। और भाइयों से रेट पूछते हैं इनकी क्या कीमत डिमांड कर रहे हैं और इनकी उम्र क्या बताते हैं। भाई क्या आप इनका डिमांड कर रहे हैं? 25,000 के हिसाब से। और इनकी उम्र क्या है? 3 महीने 25,000 के हिसाब से दे रहे हैं मेरे भाई। अच्छा, ये महंगे सस्ती है? कितना सस्ती है? और मंडी से कितना सस्ती है? ढेर सस्ती है। अच्छा, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह के माल ढेर है ना, गाहक घट है।
अच्छा, माल ज़्यादा कस्टमर नहीं है लेने वाले। और देखिए मेरे भाई आपके सामने 25,000 इसके मालिक खुद डिमांड कर रहा है। इसमें साफ बात है, मजीद भी इसमें ये आदमी कमी पेशी कर सकता है मेरे भाई। आपके सामने जितना भी जानवर लें आपको मिल जाएंगे, आपको इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब आपको मिलेंगे। ये भी जानवर मेरे भाई आप चेक कीजिए, एक अकेला इस भाई के पास खड़ा है। इसकी डिमांड पूछेंगे क्या डिमांड करते हैं भाई, क्या डिमांड कर रहे हैं इनके? फाइनल कहाँ पे देंगे? 25 का फाइनल। और देखिए इसका भी मालिक 25,000 इसकी भी डिमांड कर रहा है मेरे भाई। इसमें और भी कमी पेशी हो जाएगी मेरे भाई। आज रब्ता करके इंशाल्लाह सस्ते मुनासिब मंडी का विजिट करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। ये भी मेरे भाई आपको जानवर आपको दिखा रहा हूँ, आप ये भी जानवर मेरे भाई आप चेक कीजिए मेरे भाई। आपको इंशाल्लाह आपको पूरी मंडी का विजिट कराने लगा हूँ मेरे भाई, आपको जानवर दिखाने लगा हूँ। इंशाल्लाह जो आपको पसंद है आपको इंशाल्लाह वही जानवर इंशाल्लाह आपको इंतहाई मुनासिब मिलेंगे। ये जो जानवर खड़े हैं तकरीबन इनके 2.5-3 महीने और इनकी उम्र है मेरे भाई एज है। ये मेरे भाई आपको मिल जाएंगे 25,000 तक भी। आपको ऐसे जानवर यहाँ से मिल जाएंगे 25, 23, 24 तक आपको ये जानवर आपको मिल जाएंगे। और ये भी मेरे भाई आपको अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा जानवर आपको ये दिखा रहा हूँ, आप ये भी चेक कीजिए। भाई से कीमत पूछिए क्या डिमांड करते हैं, ये क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? 55,000 फाइनल कहाँ पे देंगे? फाइनल कितने का देंगे? 50,000 का। उम्र क्या है इनकी? उम्र क्या है? 50,000 इसकी, यही 6 महीने इसकी उम्र बता रहा है। 50,000 इसकी मालिक डिमांड कर रहा है। इसमें मेरे भाई आपको काफ़ी कमी पेशी के साथ ये जानवर मिल जाएगा। और ये भी मेरे भाई आपको जानवर दिखा रहा हूँ। और इस भाई के पास 5-6 जानवर खड़े हुए हैं। आपको मेरे भाई इंशाल्लाह अच्छे जानवर आपको दिखाऊंगा। आप इनके नकोड़े देखें, नकोड़े दिखाएं यार, आप इनके नकोड़े मेरे भाई आप चेक कीजिए। ये देखें नकोड़े, आप इनके फेस देखें मेरे भाई। ये होती है इनकी जानवरों की खूबसूरती मेरे भाई। यहाँ से इसके जो चेहरे से पता चलता है इनकी क्या खूबसूरती है, क्या इनकी और वजह है। और देखें डब्बा लड़ी में अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर दिखा रहा हूँ। आप ये भी जानवर मेरे भाई आप चेक करें माशाल्लाह। आपको पूरे मंडी का आपको मेरे भाई इंशाल्लाह विजिट कराऊंगा, इंशाल्लाह आपका दिल भी खुश हो जाएगा। बाकी भाई से रेट वगैरह लेते हैं, क्या डिमांड करता है और इनकी उम्र क्या है, मंडी महंगी सस्ती जो भी है और भाई खुद ही बताएगा। भाई आपके पास कितने जानवर हैं? 6 जानवर। क्या डिमांड कर रहे हैं आप? हाँ जी, कितने? 32,000 फाइनल कहाँ पे देंगे? 30 की। उम्र क्या है इनकी? 4 महीने और 30 बता रहा है हज़ार मेरे भाई। ये जानवर इंशाल्लाह आपको मुनासिब मिलेगा। आप जानवर भी देखें, खूबसूरती भी देखें। ये भी जानवर माशाल्लाह कितना खूबसूरत जानवर ये भी खड़ा हुआ है। ये मिल जाएंगे आपको 25-26,000 तक ये मेरे भाई आपको मिल जाएंगे। आप ये भी देखिए मेरे भाई, मुख्तलिफ आपको अल्हम्दुलिल्लाह लाटें आपको दिखा रहा हूँ। आप जानवर मेरे भाई चेक कीजिए मेरे भाई। आपको हर तरह के आपको जानवर दिखा रहा हूँ और नस्ली भी दिखा रहा हूँ, नॉर्मल भी दिखा रहा हूँ, हर साइज का हर तरह के। क्योंकि मंडी है, मंडी से मेरे भाई आपको तो हर तरह के आपको जानवर दिखाने होते हैं। क्योंकि हर किसी की अपनी पसंद होती है, हर किसी की अपनी चॉइस होती है। क्योंकि हर किसी का अपना दिल और हर किसी की अपनी मर्जी है। जिस तरह के भी जानवर लें मेरे भाई और उसी तरह का इंशाल्लाह आपको यहाँ से आपको जानवर इंशाल्लाह मिल जाएगा। आप जिस तरह भी जाते हैं आप लेना चाहते हैं। ये मंडी जो है मैं आपको पहले भी बताया, ये छोटी ज़रीन की मेरे भाई मंडी है मेरे भाई। इंशाल्लाह आपको दिल भी आपका खुश होगा, यहाँ से अच्छे जानवर मिलेंगे। चाचू कितने जानवर हैं आपके पास? 9 जानवर हैं। आप क्या डिमांड करें इनकी? देने वाली बात तो 24,000 है। 24,000 के हिसाब से। अच्छा, ये मंडी महंगी सस्ती है? फिलहाल तो सस्ती है। फिलहाल सस्ती है। और देखें इनका वजन क्या होगा तकरीबन? देखिए मेरे भाई गाँव के लोग यहाँ पे लेके आ रहे हैं आपको सामने 24,000 इनकी मार्केट डिमांड कर रहा है मेरे भाई। आप देखिए कितना सस्ते मुनासिब मंडी 24,000 के हिसाब से ऐसी मार्केट डिमांड कर रहा है। लेकिन साफ बात इसमें और भी कमी पेशी ये कर सकते हैं। उम्मीद है मेरे भाई मैंने आपको अच्छी वीडियो बना के आपको दिखाता रहता हूँ मेरे भाई। इंशाल्लाह आपका दिल भी खुश होता होगा। बाकी वीडियो मेरी लाइक शेयर आप करते रहें मेरे भाई। दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे फेसबुक पे भी शेयर किया करें। ऐसे मैं अपने भाइयों को और बहुत ही ज़बरदस्त ऐसे मज़ीद वीडियो अच्छी मैं अपने भाइयों को दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे भाई, उम्मीद है मैंने आपको अच्छी वीडियो बना दी है। आप हमें दे आप अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, जब मेरा फेसबुक पेज आपने फॉलो नहीं किया हुआ, आप इस चीज़ में कमी ना करना मेरे भाई, ताकि आपको ऐसे जल्द वीडियो आपको नहीं अपडेट आपको देता रहूँ। ठीक है मेरे भाई, आप हमें देखिए इजाज़त। नेक्स्ट जो में हम अपने भाइयों को दोस्तों को वीडियो में मिलेंगे।